मैंने अक्सर देखा है लोगों को सीधी और सरल चीजें समझ में नहीं आती हैं। चीजें यदि रहस्यमय और जटिल हो तो उनको सुलझाने में उन्हें मजा आती है, उन्हें उनमें आनंद मिलता है। लेकिन दुनिया की जो बहुत सारी चीजें हैं, जो सत्य है, वास्तविक है, वो सीधा और सरल